तो आज की इस वीडियो में हमने दोबारा एक पीसी बिल्ड करना है, लेकिन इसकी कॉस्ट कुछ ज़्यादा होने वाली है क्योंकि हमने इसकी स्पेसिफिकेशंस पे कुछ इजाफा करना है। और अगर आप चाहते हैं कि आप इस कंप्यूटर की पूरी असेंबलिंग की वीडियो देखें तो आप आई के बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो हमने इस पीसी में यूज़ की है वो है कोर टू डू E8400 मॉडल है इसका। हमारे पास एक ब्रांडेड मदरबोर्ड है HP की तरफ से जो आया करता है। कोर टू डू और कोर टू क्वाड में जो सॉकेट होती है LGA सॉकेट वो होती है 755। यहाँ पर हमने 2 GB की 2 रैम स्टिक्स इस्तेमाल की हैं, यानी कि टोटल 4 GB रैम इस्तेमाल की है हमने इस बिल्ड में। बेसिक पावर सप्लाई है, 300 वाट की पावर सप्लाई होती है, कोई ज़्यादा महंगी पावर सप्लाई बाय नहीं करनी। 160 GB की हमने यहाँ पर हार्ड ड्राइव इस्तेमाल की है Seagate की 7200 RPM वाली। और जो मेन चीज़ है हमारा जो ग्राफिक्स कार्ड है वो है हमारा GT630। GT630 ये जो ग्राफिक्स कार्ड है DDR3 का 1 GB का ग्राफिक्स कार्ड है 128 बिट का। और अगर हम इस टोटल पीसी की कॉस्ट के बारे से बात करते हैं तो इस टोटल पीसी की कॉस्ट होने वाली है 7,000 रुपये। 6500 से 7,000 रुपये में आपको ये कंप्यूटर मिल जाएगा। और इसकी प्राइसिंग के बारे से कुछ और बताता हूँ मैं तो हमारा बगैर ग्राफिक्स कार्ड के मुझे ये कंप्यूटर 4,000 से 4500 रुपये में इजीली अवेलेबल हो सकता है। और जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड है वो 2500 से 3,000 रुपये में मिलेगा हमें। अब हम बेंचमार्क्स करने वाले हैं और बेंचमार्क्स के बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये कंप्यूटर खरीदना चाहिए या नहीं, या आपको इस पीसी में क्या अपग्रेड कर लेना चाहिए। और हमने जो बेंचमार्क्स किए हैं वो तमाम के तमाम एक 17 इंचेस के डिस्प्ले पर किए हैं। जो सबसे पहली गेम हमने इस कंप्यूटर पर टेस्ट की वो थी GTA 5। GTA 5 पर मुझे 40+ FPS मिले, 40 और 45 FPS मुझे देखने को मिले, क्योंकि ये गेम VRAM डिमांडिंग गेम है। इसमें चिपसेट चाहिए होता है, लेकिन सबसे पहले ये VRAM डिमांडिंग गेम है। इसी वजह से मुझे इस गेम पर अच्छे FPS मिले और गेम प्ले भी मुझे बहुत ज़्यादा स्मूथ देखने को मिला। इसके बाद जो अगली गेम हमने खेली वो थी हमारी नीड फॉर स्पीड द रन। तो इस गेम पर मुझे जो FPS देखने को मिले हैं वो 40 और 50+ FPS भी मुझे इस गेम के साथ देखने को मिले हैं इस कंप्यूटर के साथ। और ये FPS और गेम प्ले बुरा नहीं था, क्योंकि मुझे इससे पहले जो मैंने कंप्यूटर बिल्ड किया था उसके साथ 512 MB के ग्राफिक्स कार्ड के साथ मुझे इसी गेम पर कांस्टेंट 30 FPS देखने को मिल रहे थे। और यही हाल हमारी GTA 5 के साथ भी था। और इस कंप्यूटर के साथ मुझे FPS ज़्यादा क्यों देखने को मिले हैं, इसकी मेन वजह इसकी VRAM है, क्योंकि इसमें VRAM ज़्यादा है। इस वजह से हमें इन गेम्स में अच्छे FPS देखने को मिले हैं। लेकिन जो गेम्स में अब खेलने वाला हूँ वो VRAM डिमांडिंग नहीं, वो चिपसेट डिमांडिंग गेम्स हैं। तो सबसे पहली गेम जो मैंने यहाँ पर खेली वो थी स्ट्रीट फाइटर 5। तो यहाँ पर जो मुझे गेम प्ले देखने को मिला वो बिल्कुल ऐसा नहीं था कि आप गेम खेल सकते हैं, यानी कि तो हम कह सकते हैं कि टेकन 7 भी इस पर अच्छी नहीं चलेगी। तो जो अगली गेम मैंने इस कंप्यूटर पर टेस्ट की वो थी टूम राइडर। तो इस गेम पर भी मुझे पिछले हमारे पीसी बिल्ड से कम FPS देखने को मिले हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि मुझे कॉन्स्टेंट 30 FPS देखने को मिल रहे हैं। लेकिन जो मैंने पिछला कंप्यूटर बिल्ड किया था, आप साइड पर ग्राफिक्स कार्ड देख सकते हैं मेरा 512 MB वाला, और जो पहले हमने गेम प्ले किया था उस पे आपके सामने ही है कि हमारा कंप्यूटर ने हमें कितने अच्छे FPS दिए थे। तो जो लास्ट गेम मैंने जो इस पीसी पर खेली वो थी प्रिंस ऑफ पर्शिया द फॉरगॉटन सैंड्स। तो इस गेम पर भी मुझे 35+ FPS मिले, जो कि बुरे नहीं है। लेकिन अगर मैं इसी FPS को कंपेयर करता हूँ मेरे पिछले बिल्ड से, तो उसमें हमारे पास ग्राफिक्स कार्ड की VRAM कम थी लेकिन चिपसेट अच्छी थी, और उसकी प्राइसिंग भी हमें थोड़ी सी कम देखने को मिली। लेकिन उस कंप्यूटर पर हमें इस गेम से ज़्यादा अच्छे FPS देखने को मिले। तो जो मैंने इस कंप्यूटर के बेंचमार्क्स किए हैं, तो इसके बाद मैंने जो नतीजा निकाला है कि ये कंप्यूटर 7,000 रुपये के बजट में अगर आपने GTA 5 या नीड फॉर स्पीड द रन जैसी कुछ गेम्स खेलनी हैं तब तो आपके लिए अच्छा है। लेकिन अगर आपने ओवरऑल गेम्स खेलनी है, यानी कि जैसे प्रिंस ऑफ पर्शिया, असैसिन्स क्रीड, 512 MB की VRAM भी बहुत होती है, लेकिन उसके लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा चिपसेट पावर चाहिए होती है। अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं, यानी कि आपका बजट 8,000 रुपये है, तो आपको इसी ग्राफिक्स कार्ड के साथ आप बस यूँ करें कि आप कोर टू डू की जगह आप एक कोर टू क्वाड बाय कर लें। उसमें भी आपको गेमिंग परफॉर्मेंस में भी और ओवरऑल आपके यूजेज में भी आपको एक अच्छा फ़र्क देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर आप इस ग्राफिक्स कार्ड के साथ नहीं जाना चाहते, अगर आप एक 512 MB के उसी ग्राफिक्स कार्ड के साथ जाना चाहते हैं, आप एक कोर टू क्वाड के साथ यहाँ पर 6 GB रैम कर लें या 8 GB रैम कर लें, 8,000 या 8,500 में आपका एक डिसेंट पीसी बन जाएगा। और अगर आप 7,000 में भी बनाना चाहते हैं तो ये चॉइस भी बुरी नहीं है। लेकिन मैंने आपको सारी ऑप्शंस बता दी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे ख्याल से पीसी बिल्ड के लिए आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी वो आपके पास है। और अगर आपको बाय करते हुए कोई भी परेशानी हो रही है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर मुझसे रिप्लाई हो सका तो मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो दोबारा से उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें।